नमस्ते दोस्तों, एच फॉर हेल्थ चैनल पर आपका स्वागत है। दोस्तों, खांसी कैसी भी हो, घर के बने नेचुरल कफ सिरप से हर तरह की खांसी में तुरंत फायदा मिलता है और खांसी जड़ से खत्म हो जाती है। हल्दी से ऐसा ही एक कफ सिरप बनाना मैं आपको बताने जा रहा हूँ। खांसी के लिए नेचुरल सिरप बनाने के लिए 1 कप यानी करीब 100 मिलीलीटर पानी गर्म करने के लिए रख दीजिए। इस पानी में आपको 2 चीज़ें डालकर उबालनी हैं। वो 2 चीज़ें हैं हल्दी पाउडर और अजवाइन। हल्दी पाउडर की 1 छोटी चम्मच इस पानी में डालनी है, साथ ही 1 चम्मच अजवाइन भी इस पानी में डालकर अच्छी तरह उबालनी है। पानी को इतना उबालना है कि पानी आधा रह जाए, यानी आपने 1 कप पानी लिया था तो उबालते हुए जब ये आधा कप रह जाए तब आपको गैस बंद कर देनी है। अब इस पानी को ठंडा होने दीजिए। जब ये ठंडा हो जाए तो इसे छान लीजिए। फिर इस पानी में 1 छोटी चम्मच शहद अच्छी तरह मिला लीजिए। इस तरह आपका खांसी के लिए नेचुरल कफ सिरप बनकर तैयार हो जाएगा। ये जो आधा कप कफ सिरप बना है, ये 1 दिन की दवा है और इसे आपको एक बार में एक साथ नहीं लेना है, बल्कि इसके 3 हिस्से कर लेने हैं, यानी 3 डोज बना लेनी है। इसकी पहली डोज सुबह लेनी है, दूसरी डोज दोपहर में लेनी है और तीसरी डोज शाम को लेनी है। फिर से अगले दिन इसी तरह इसे बनाना है और 3 बार में लेना है। इस कफ सिरप को पीने से 1 दिन में ही खांसी में आधे से ज़्यादा फायदा मिल जाता है। दूसरे और तीसरे दिन इसे लेने से खांसी पूरी तरह से ठीक हो जाती है। जिनको खांसी तेज़ नहीं है, उनकी खांसी इससे दूसरे दिन ही ठीक हो जाती है। ज़्यादा तेज खांसी होने पर तीसरे दिन ठीक हो जाती है। खांसी होते ही तुरंत इस कफ सिरप को बनाकर ले लेना चाहिए। ये खांसी को बढ़ने से वहीं का वहीं रोक देता है। इसे सभी एडल्ट्स तो ले ही सकते हैं। 5-6 साल और उससे ज़्यादा उम्र के बच्चों को आधी या उससे भी कम मात्रा में दिन में 3 बार में इसे देना चाहिए। यानी आधा कप पानी के 3 हिस्से किए हैं तो उस 1 हिस्से की भी आधी मात्रा ही छोटे बच्चों को पिलाई जा सकती है। इस कफ सिरप में मौजूद हल्दी और शहद गले के इन्फेक्शन को जड़ से खत्म कर देते हैं और अजवाइन गले के दर्द में तुरंत आराम देती है। इस तरह 2 तरफा फायदा इस सिरप को लेते ही मिल जाता है, जिससे खांसी तुरंत जड़ से खत्म हो जाती है। आजकल इन्फेक्शन के अलावा कई केमिकल्स और पोल्यूशन के कारण भी गले में तकलीफ हो जाती है और खांसी हो जाती है, जिनमें कोई दवा असर नहीं करती है। ऐसे में ये कफ सिरप लेने से इस तरह की खांसी भी ठीक हो जाती है। खाने में लहसुन, नींबू, आंवला, सेब, पालक, मेथी, तिल, लौंग, सौंफ, अजवाइन, काली मिर्च, धनिया, मिश्री, अनार, हल्दी, अदरक, मौसमी, मुनक्का, ये सब खाने चाहिए। जिन चीज़ों में विटामिन सी खूब होता है, वो खांसी ठीक करने में सबसे ज़्यादा हेल्प करती हैं, उनको खाना चाहिए। इसलिए नींबू, मौसमी, पत्ता गोभी, टमाटर खाने चाहिए। इनके अलावा पपीता, अंगूर, प्याज और गाजर भी खाने चाहिए, क्योंकि इनसे विटामिन्स और कीटाणुओं को मारने वाले तत्व बॉडी को मिल जाते हैं। दिन में 1 बार गर्म पानी में थोड़ा सा नमक डालकर गरारे यानी गार्गल ज़रूर करना चाहिए। इससे गले की पूरी तरह सफाई हो जाती है और इन्फेक्शन जल्दी दूर हो जाता है। आप हेल्दी और हैप्पी रहें। इन्हीं विशेष के साथ आपसे विदा लेता हूँ। अगले वीडियो में आपसे फिर मुलाकात होगी। दोस्तों, अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो वीडियो के नीचे या चैनल पर लाल रंग के सब्सक्राइब बटन को दबाकर चैनल सब्सक्राइब कीजिए। इसके बाद सब्सक्राइब बटन के साथ बेल यानी घंटी के आकार का बटन आएगा, उसे क्लिक करके नोटिफिकेशन ऑन कर लीजिए। इससे हमारा नया वीडियो अपलोड होते ही उसकी जानकारी आपको मिल जाएगी और आप उसे तुरंत देख सकेंगे।